अरे भैया मैं कहाँ पे हूँ? ट्रेन में। अरे मतलब आप कहाँ पे हो? प्लेटफॉर्म पे। अरे भैया मतलब ये कौन सी जगह है? स्टेशन है मैडम। हाँ हाँ ये स्टेशन है, पर ये कौन सा स्टेशन है? रेलवे स्टेशन। अरे भैया मतलब ये ट्रेन कहाँ खड़ी है? पटरी पे। भैया देखो ये ट्रेन कहाँ से आई है? दिल्ली से। दिल्ली से, बिल्कुल सही। और ये अब कहाँ जाएगी? चंडीगढ़। चंडीगढ़। तो अभी ये कहाँ खड़ी है? ये दिल्ली और चंडीगढ़ के बीच में।